तो चौथा चैप्टर कथनी और करनी जेनु આપણે અભ્યાસ સોલ્યુશન જોવા જઈ રહ્યા છે તો પેલું सोचकर बताइए जेमा પેલો પ્રશ્ન ઈશ્વરને મનુષ્યકો અન્ય પ્રાણીઓ સે કિસ પ્રકાર શ્રેષ્ઠ બનાયા હૈ તો જવાબ છે ઈશ્વરને મનુષ્યકો સોચને વિચારને ઓર કલ્પના કરને કે લિયે મસ્તિશક દિયા હૈ બરાબર મસ્તિશક દિયા હૈ ઉસને મનુષ્યકો અચ્છે બુરે કા નિર્ણય કરને કે લિયે વિવેક બુદ્ધિ દી बुद्धि दी है वाणी का वरदान भी केवल मनुष्य को ही मिला है मनुष्य जैसा सुंदर शरीर किसी दूसरे प्राणी का नहीं है इस प्रकार ईश्वर ने मनुष्य को अन्य प्राणियों से श्रेष्ठ बनाया है जो धूम्रपान वर्जित है कहां कहां और क्यों लिखा होता है तो धूम्रपान वर्जित है ऐसा बसों और रेलगाड़ियों जैसे सार्वजनिक वाहनों में लिखा होता है अस्पतालों सिनेमा गृहों और दवाखानों में भी धूम्रपान न करने की चेतावनी दी जाती है बाग बगीचे पुस्तकालय प्रतीक्षालय धर्मशाला और सार्वजनिक शौचालय आदि स्थानों पर ऐसी पट्टियां लगी होती है धूम्रपान से वायु प्रदूषित होती है प्रदूषित वायु में सांस लेने से छाती और फेफड़े की कई बीमारियां होती है इसलिए सार्वजनिक स्थानों पर धूम्रपान की मनाई की जाती है तीसरा फूल सबको अच्छे क्यों लगते हैं? तो फूल रंग बेरंगी होते हैं, उनमें से मन भावनी सुगंध निकलती है फूल प्राकृतिक गहनों का काम करते हैं, फूलों के तरणों से स्थान और फूलों की मालाओं से मूर्ति की शोभा बढ़ जाती है हार का उपयोग विशिष्ट व्यक्ति का सम्मान करने में होता है अपने इन गुणों और उपयोगों के कारण फूल सबको अच्छे लगते है चौथू लोग कहाँ कहाँ कतार में खड़े रहते हैं બરાબર તો એ જોતા પહેલા ખાસ વિદ્યાર્થી મિત્રો આપણે વેદ ડિજિટલ એજ્યુકેશન નામની એપ્લિકેશનમાં નીચે મુજબની માહિતી તમને મળવાની છે જેમાં પાઠ્યપુસ્તકના પ્રકરણની સમજૂતીના વિડીયો સ્વાધ્યાય અભ્યાસ મટિરિયલ અસાઇનમેન્ટ પરીક્ષાના પેપરો એકમ કસોટીના પેપરો સ્વ અધ્યયન પોથીના વિડીયો બધાની પીડીએફો આ બધું જ ગૂગલ પ્લે સ્ટોર કે જ્યાંથી ગેમ ડાઉનલોડ કરો ત્યાં જઈને વેદ ડિજિટલ એજ્યુકેશન નામની એપ્લિકેશન ડાઉનલોડ કરો નવા મિત્રોને ખ્યાલ ન હોય

राशन की दुकानों से राशन लेने के लिए भी लोगों को कतार में खड़ा रहना पड़ता है लाइट या टेलीफोन के बिल भरने के लिए भी लोग कतार में खड़े रहते हैं बस में चढ़ने के लिए भी यात्री कतार में खड़े रहते हैं शहरों में मॉल में की गई खरीदी का बिल चुकाने के लिए कतार लगती है बैंक में लोग कतार में खड़े होकर पैसे जमा करते या निकालते हैं इस प्रकार लोग आवश्यकता के अनुसार अलग अलग स्थानों पर कतार में खड़े रहते हैं है। प्रश्न अ विराम चिन्ह और उनके नाम की जोड़ बनाइए तो प्रश्न सूचक चिन्ह पूर्ण विराम, उद्गार चिन्ह, विस्मय चिन्ह, आछे अल्प विराम आचे अवतरण चिन्ह योजक चिन्ह ब वाक्य को पढ़कर उचित विराम चिन्ह का उपयोग कीजिए फूल तोड़ना मना है तो पूर्ण विराम वाह कितना सुंदर दृश्य है तो मित्रों उद्गार चिन्ह विस्मय चिन्ह वाह कितना सुंदर दृश्य है बसों में लिखा होता है अल्प विराम बराबर अल्प विराम अवतरण चिन्ह बने जो धुमर प्राण वर्जित है तारा रात दिन पड़ती है तो रात दिन योजक चिन्ह पड़ती है पूर्ण विराम पौधे तो बारिश में ही क्यों लगाए जाते हैं प्रश्न चिन्ह आगे पूर्ण विराम योजक चिन्ह अवतरण चिन्ह अल्प विराम प्रश्न निम्नलिखित वाक्यों में से जाति वाचक संज्ञा के आसपास राउंड चिन्ह कीजिए तो मनुष्य अन्य प्राणियों से श्रेष्ठ है तो मनुष्य राउंड के रो, अन्य प्राणियों से श्रेष्ठ शिल्पा ने चार पौधे बोझ बोए लगाए पौधे शहर में लोग सुबह शाम टहलने जाते हैं शहर फूल सबको अच्छे लगते हैं फूल चौथो तो कथनी और करनी में समानता रखने में मुश्किल आती है या नहीं चर्चा कीजिए तो यहाँ राकेश चंपक और गीता वार्तालाप करते हुए राकेश कथनी और करनी में समानता रखना बड़ा कठिन है इसमें काफी मुश्किलें आती है चंपक धन्य है वे लोग जिनकी कथनी और करनी एक जैसी होती है मुझसे तो यह कभी नहीं हो सकता गीता अरे किसी से नहीं हो सकता मेरी माँ मुझसे सदा सच बोलने के लिए कहती है और वे खुद पड़ोसन आंटी से झूठ बोलती है राकेश मेरे पिताजी झूठ बोलने पर मुझे डांटते हैं और जब मकान मालिक किराया मांगने आता है तब मुझसे कहते हैं कि जा सेठ से कह दे कि पिताजी घर में नहीं है चंपक अरे भाई जिनकी कथनी और करनी एक होती है वे संत कहलाते हैं यहाँ न किसी की माँ संत है न बाप गीता फिर भी हमें कथनी और करनी समान रखने के लिए प्रयत्न करने चाहिए जिसकी कथनी और करनी एक होती है उसे उसी मनुष्य का दुनिया में आदर होता है और प्रश्न पांच परिच्छेद पढ़कर प्रश्नों के उत्तर दीजिए तुमने पेरेग्राफ आप प्रश्न पूछा जेना जवाब आपना परीक्षा में पूछाई आप शुद्ध हृदय से इस बात पर विचार करें कि माता मातृभूमि और मातृभाषा का आप पर भी ऋण है एक जननी आपको जन्म देती है एक की गोद में खेल कूद कर और खा पीकर आप पुष्ट होते हैं, और एक आपको अपने भावों को प्रकट करने की शक्ति देकर आपके सांसारिक जीवन को सुखमय बनाती है जिसका आप पर इतना उपकार है उसके लिए कुछ करना क्या आपका पर, परम कर्तव्य नहीं है प्यारे भाइयों उठो आलस्य छोड़ो काम करो और अपनी मातृभाषा की सेवा में तत्पर हो जाओ इस व्रत का पालन करना तलवार के धार चलने के समान है अत्यंत खेद का विषय है कि आज अधिकांश भारतवासी अपनी मात्रु की अपेक्षा करते हैं वे अंग्रेजी बोलकर अपने अहंकार तथा दूषित मनोवृत्ति का परिचय देते हैं जो अपनी मातृभाषा का तिरस्कार करता है उसे कभी देशभक्त नहीं कहा जा सकता तो एना प्रति कितना प्रश्नों छे। प्रश्न एक हम पर किस किस का ऋण है तो हम पर माता मातृभूमि और मातृभाषा का ऋण है माता का ऋण हमें क्यों अदा करना चाहिए तो हमें माता का ऋण अदा करना चाहिए क्योंकि उसी ने हमें जन्म दिया है किस व्रत का पालन करना अत्यंत कठिन है मातृभाषा पर गर्व करना और उसकी सेवा में तत्पर रहना हमारा कर्तव्य परंतु इस व्रत का पालन करना अत्यंत कठिन है किसे देशभक्त नहीं कहा जा सकता જો માતૃભાષા કા તિરસ્કાર કર અંગ્રેજી બોલને ગર્વ અનુભવ કરતા હૈ દેશભક્ત નહીં તો સચ્ચા દેશભક્ત અથવા માતા માતૃભૂમિ ઓર માતૃભાષા તો આ રીતે વિદ્યાર્થી મિત્રો સરસ મજા અભ્યાસ છે એનું સોલ્યુશન આપણે આ વિડીયોમાં જોયું તો ખાસ તમારા મિત્રો દોસ્તોને શેર કરજો અહીંયા સુધી રાખીએ અસ્તુ જય હિન્દ જય ભારત